हेलो गाइस, सभी को नमस्ते। एक न्यू वीडियो में तो आज है अष्टमी। दुर्गा पूजा का सेकंड दुर्गा पूजा है आज। तो 2 दिन बाद परसों देवी विसर्जन। तो देवी विसर्जन में हमारा जो दोपहर साउंड जाएगा, तो इसलिए हम क्या सोच रहे हैं कि आज जो है हम एक बार टेस्टिंग कर लेते हैं स्पीकर के बॉक्स वगैरह को, ताकि रेडी हो सके। दोबारा है इस उसके लिए। तो अभी बाहर निकालेंगे, एक बार टेस्टिंग करेंगे। तो आप लोगों को भी एक बार टेस्टिंग दिखाते हैं कैसा मतलब टेस्टिंग होने वाला है वीडियो। तो वीडियो जरूर से अच्छा होगा, मतलब अच्छा लगेगा, आई होप। तो अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो जरूर से लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे नहीं तो जरूर सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि ऐसे मेरे डीजे और साउंड और लाइट रिलेटेड वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये दो पेयर जाएगा हमारा, ये दो पर यहाँ पर रखा हुआ है। अभी एक बार टेस्टिंग करके देखेंगे ताकि सब कुछ रेडी कर सके परसों के लिए। तो भी विशाल है, निकलेंगे यहाँ से। ये एक पेयर और ये एक पेयर चलो पहले निकालते हैं। तो अभी चारों टॉप और एक मतलब डबल लोगो निकले अभी, और एक डबल लोगो निकलना है, निकालते हैं उससे भी। ठीक है, बोल वासी वाले दो। तो अभी जो यहाँ पर है, हमने दो पेयर मतलब बॉक्स का निकाल लिया है। अभी एम्पलीफायर निकालेंगे। तो एम्पलीफायर हम अभी निकालते हैं। यहाँ पर देखिए, दो JBL का टॉप और RCF का डोलो और स्टूडियो मास्टर का दो टॉप है यहाँ पर। अभी एम्पलीफायर निकालते हैं। यहाँ पर एम्पलीफायर तो निकल लिए है। अभी देखो सारा वायर वगैरह भी नहीं निकाले। स्टेबलाइजर है 5 किलो का। तो और यहाँ पर है बॉक्स रेडी है बॉक्स यहाँ पर। यहाँ पर बॉक्स का भी एक साथ कनेक्शन करते हैं। तो अभी कनेक्शन पूरा हो चुका है। देखिए कनेक्शन हो गया। अभी गाना बजाएंगे तो स्पीकर का भी एक साइड से कनेक्शन लेके एक साइड के साइड भी कनेक्शन हो चुका है। अभी गाना बजाएंगे यहाँ पर। देखिए, तो यहाँ पर हमने मिक्सर से दो आउटपुट लेके पहले 6000 के मशीन में डाल दिया है दोनों को लेफ्ट राइट में। उसके बाद यहाँ से दो आउटपुट लेके 2500 के एम्पलीफायर में डाल दिए हैं यहाँ पर। और स्टेबलाइजर है 5 किलो का, 5 किलो का फार्टिक्स का स्टेबलाइजर है 5 किलो का। और ये मिक्सर है 6 चैनल का मिक्सर, जो मैं अक्सर यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर स्पीकर में बताऊँ तो बॉक्स में दो JBL मॉडल का टॉप है, दो स्टूडियो मास्टर का टॉप है, और दो RCF का डबल लो है। तो ये बजाएंगे टेस्टिंग के लिए। तो क्योंकि यही जो दो पेयर जाएगा देवी विसर्जन और जो लक्ष्मी पूजा है उसमें, तभी टेस्टिंग आपको सुनाता है। तो अभी जो टेस्ट कर रहे थे, टेस्टिंग के समय क्या हुआ कि मतलब हमारा जो हमने डायरेक्ट खरे के प्लग में लगाया था तो फुल लोड ही नहीं ले पाया, तो गर्म हो गया। तो तार गर्म हो गया, इसलिए हम एक बार फिर से मतलब फिर से एक बार टेस्टिंग करेंगे। पर आपको टेस्टिंग ठीक से दिखाई नहीं था, पर कोई बात नहीं, अभी दिखाएंगे आप लोगों को। टेस्टिंग बहुत बढ़िया ऐसा है।
चेक कर रही है, लोगों को भी दिखा रहे हैं कैसे कैसे हो रहे हैं। वोल्टेज दिखाते हैं तो 220। एक काम कर खुद लॉक कर, बट पे है फिर लॉक कर। अभी जो है मशीन को ठंडा होने के लिए रखे थोड़ी देर के लिए। बहुत बढ़िया से बजा। यहाँ पर 2 पेयर है, देखिए बैक लुक है ये। तो इस स्टॉप को थोड़ा उस तरफ घुमा दिया है कि वहाँ पर गाना गा रहे थे तो मॉनिटर के काम के लिए। तो अभी जो है सब कुछ बंद कर चुके हैं। अभी जस्ट इसको ये बॉक्स वगैरह को अंदर रखेंगे। परसों और जो लक्ष्मी पूजा है उस दिन ये मतलब फारा है, तो उससे 2 दिन का भी वीडियो आप लोग को बढ़िया से आ जाएगा। तो टेस्टिंग कैसा है जरूर से कमेंट करके बताइए। बेस कैसा था और मतलब कैसा था, और ऐसा टेस्टिंग का वीडियो तो आता रहेगा। तो इस वीडियो को एंड करते हैं, आशा करते हैं अच्छा ही लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो जरूर से लाइक कर दीजिए वीडियो को, और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसे लाइट और साउंड रिलेटेड वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहे। इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए व्लॉग में वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।